ये सत्यानाशी का पौधा है जिसे उजर कांटा सियाल कांटा भी बोलते हैं, संस्कृत में जिसको कटपर्णी भी बोलते हैं। और इसका आयुर्वेद में विशेष महत्व है। इसका उपयोग स्किन रोग में जैसे दांत खाज एवं कुष्ठ रोग में काफ़ी करते हैं। अगर इसका रस अगर आप जो है लगाएं तो खुजली ठीक हो जाती है और गांव में इसका काफ़ी उपयोग है। जैसा कि आप देख सकते हैं।